भीम की माँ पेंटिंग बनाती रहती है और भीम खेल रहा होता है। तभी एक बदमाश बंदर आके भीम को चिढ़ाने लगता है। इसे देख भीम अपनी माँ को इशारा करने लगता है। जब उसकी माँ पीछे देखती है तो वहाँ पर कोई नहीं होता। फिर भीम की माँ उसे वहीं पर बैठने के लिए बोलती है और वो अंदर चली जाती है। तभी वहाँ बंदर और दोबारा आ जाता है और पेंट लेके भाग जाता है और सारी चीजों को पेंट कर देता है। तभी भीम की एंट्री हो जाती है। उसके बाद भीम और बंदर दोनों लड़ने लगते हैं। तभी भीम की माँ आ जाती है और वो बंदर भीम के हाथ में ब्रश थमाकर वहाँ से भाग जाता है। भीम की माँ को लगता है कि सारा पेंट भीम ने ही खराब किया है और फिर अपनी पेंटिंग देख के वो चौंक जाती है। उसे देखने से पहले कौन कौन अपने पापा से प्यार करते हो कमेंट में जरूर बताना और लाइक और सब्सक्राइब करके जाना। भीम की माँ भीम से बहुत खुश हो जाती है क्योंकि पेंटिंग बहुत खूबसूरत बनी थी इसलिए।